आज हम एक बहुत बड़ी बिल्डिंग की छत पे मतलब टॉप पे जाएंगे। और इतना तो बता दो कि भाई पैदल तो चल नहीं सकते, पैदल तो उड़ नहीं सकते, तो अपन जाएंगे हेलीकॉप्टर से। अच्छा 8,000 है उसका, है ना? सही कर रहा था पहले मैंने। और सब्सक्राइब कर दो यार गाइस प्लीज़। बहुत लोग ऐसे ही देखते हैं जो सब्सक्राइब नहीं करते, फिर यार कर दो यार। तो अपन देखते हैं कौन सी बिल्डिंग में जाए। ओके ये है टॉप, बहुत टॉप पे आ गए। अरे अरे हाँ ये आराम से अपन बहुत टॉप पे आ गए। चलो इधर और टॉप पे पहुंचते हैं। ओके बस इतना ही काफ़ी है। तो गाइस आप देख सकते हैं हम हैं दुनिया के टॉप पे। ओके बाय गाइस, टॉप पे अपन अभी, बस इतना ही है। तो बाय गाइस।